बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना है रब्बे कायनात की और दुरूद सलाम हो मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के ज़िल्वत मुक़द्दसा पर। बाब अली के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाब अली के नाज़रीन, हम आपके लिए एक बहुत ही अहम वीडियो, जो आजकल बहुत सारे लोगों का मसला है, जो थके सोते हैं या किसी की नाक की हड्डी की वजह से या गले में खराश की वजह से सोते हुए खराटे लेते हैं और साथ वाले लोग डिस्टर्ब होते हैं, तंग होते हैं। तो जो भी बंदा शख्स खराटे लेता हो वो खुद कर ले या उसके साथ जो भी सोता हो वो कर सकता है। तो पहले पढ़ना है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो शख्स खुद अपना हाथ, दायां हाथ यहाँ पर रख ले या कोई और शख्स जो के साथ हो वो अपने माथे पे यूं हाथ रखे सोने से पहले। तो 7 मरतबा कहेगा सुम्मुन बुकमुन अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। इसको 3 मरतबा कहेगा तो उस रात को उसे खराटे नहीं आएंगे। ये अमल उसको 41 दिन करना है। उसके बाद उसके खराटे हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे, दोबारा उसके खराटे बहुत ज़्यादा नहीं आएंगे। बाब अली के नाज़रीन, हमारी वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।